हेलो गाइस, देखो यहाँ पर पानी का प्रेशर टंकी लाइन का कितना हैवी है। अच्छा प्रेशर आ रहा है टंकी का। और यहाँ पर कनेक्शन हम जेसीबी से गड्ढा खुदवा के करवा रहे हैं। देखो कितना हैवी प्रेशर है यहाँ पर लाइन का। और ये जेसीबी खड़ी है, जेसीबी से गड्ढा करवा के कनेक्शन करवा रहे हैं हम यहाँ पर। और ये एमडीपी का पाइप है जिससे कनेक्शन दे रहे हैं हम। देखो सारे गड्ढे से बाहर निकाल रखे हैं कनेक्शन। और सब कनेक्शनों का अच्छा प्रेशर है, बहुत बढ़िया प्रेशर है।